क्या आप भी साउंड इफेक्ट खोज रहे हैं? तो आज हम बताएंगे कि आपको साउंड इफेक्ट कहाँ पर मिलेगा। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर को ओपन करना है और वहाँ पर सर्च करना है पिंटरेस्ट ऐप। इस ऐप को आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद सर्च बार में टाइप करना है साउंड इफेक्ट। यहाँ पर आपको बहुत सारा इफेक्ट आ जाएगा और कोई सा भी साउंड इफेक्ट को आपको लिंक कॉपी कर लेना है। लिंक कॉपी करने के बाद आपको आ जाना है गूगल पे। गूगल पे सर्च करना है पिंटरेस्ट ऐप वीडियोस डाउनलोड। यहाँ पर आपको इस लिंक को कॉपी किए तो उसको यहाँ पर पेस्ट करना है और यहाँ पर आपको अपलोड पर क्लिक करना है और आपका साउंड इफेक्ट डाउनलोड हो जाएगा।